फ्रेंड्स, मेरा नाम रोशन राज है। मैं आज आपको बताऊंगा कि लेनोवो के लैपटॉप को किस प्रकार से फॉर्मेट किया जाए। ये बाय डिफ़ॉल्ट विंडो 8 इसमें कंपनी के द्वारा दिया गया है और ये मेरे पास 8 GB पेन ड्राइव है एचपी का, जिसमें मैंने window 7 डाल करके रखा हुआ है। और कई बार फॉर्मेट करते समय ब्लू स्क्रीन आ जाती है, तो हम उन सभी को फिक्स करेंगे थ्रू इस पेन ड्राइव के और कुछ बायोस में चेंजेस करेंगे। सबसे पहले अपने लैपटॉप को हम शट डाउन कर लेंगे और इसे प्लग इन करेंगे अपने कंप्यूटर में। और हम कोई भी नुकीली चीज़ों से चार्जर के जस्ट बगल में एक बटन होता है, मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पे एक बटन दिया हुआ है, चार्जर के जस्ट साइड में एक बटन है। हम इस बटन को प्रेस करेंगे, बहुत छोटी बटन है, तो मैं इसे प्रेस करता हूँ इस बटन को। मैंने एक बार इसे प्रेस किया और बायोस हमारे सामने ये ऑन हो चुका है। इसमें सेकेंड ऑप्शंस पे हम जाएंगे, बायोस सेटअप्स पे और एंटर करेंगे। ये बायोस खुल चुका है। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि ये लेनोवो G50 है। तो हम लोग सबसे पहले बूट में जाएंगे। ये UEFI मोड यहाँ पे सेलेक्ट रहेगा, लेकिन हम इसे लेगेसी मोड सेलेक्ट कर लेंगे। UEFI को भी हम लेगेसी फर्स्ट कर लेंगे। और जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं कि HP का पेन ड्राइव यहाँ पे लगा हुआ है, हम इसे प्रायोरिटी कर लेंगे, यानी सबसे ऊपर लेके चले आएंगे। तो हम फंक्शन बटन के साथ साथ F6 बटन को हम प्रेस करेंगे। और ये हम जितने दफ़ा प्रेस करेंगे ये उतने दफ़ा ऊपर आएगा। और हम जाएंगे एग्जिट पे। यहाँ पे कई सारे लैपटॉप्स में ये विंडो 8 सेलेक्ट रहता है, विंडो 8 64 बिट। तो हम इसे विंडो 7 कर देंगे और ऊपर जा कर के लोड डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स पे हम क्लिक करेंगे ताकि ये विंडो 7 बाय डिफ़ॉल्ट हो जाए। अब हम F10 दबा करके शिफ्ट के साथ फंक्शन की के साथ F10 बटन को हम प्रेस करेंगे, तो ये सेव होकर के एग्जिट हो जाएगा। मैं इंटर प्रेस करता हूँ। ये ऑन हो रहा है और ये ऑटोमेटिकली बूट होना स्टार्ट हो गया, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। ये विंडोज 7 सेटअप्स रेडी है, हम इंस्टॉल करेंगे इसे। ये सेटअप्स रेडी हो चुका है, ये स्टार्ट हो रहा है सेटअप्स। जैसा कि आप देख रहे हैं कि यहाँ पे कुछ एरर्स आ रहे हैं कि रिक्वायर CD DVD ड्राइव disk driver is missing if you have drive floppy disk CD DVD
और यूएसबी फ्लैश ड्राइव प्लीज़ इंसर्ट इट नाउ। तो इसे फिक्स करने के लिए सबसे पहले हम ओके कर लेते हैं और इसे हम क्लोज कर देंगे। हम इसे भी सेटअप्स को भी हम क्लोज कर लेते हैं और F9 बटन के साथ साथ F2 बटन को हम प्रेस करेंगे तो ये बायोस खुल जाएगा यहाँ पे। अब हम कॉन्फ़िगर में जा करके यहाँ पे ये ऑप्शन दिया हुआ है यूएसबी मोड, हम इसे एंटर करके 2.0 कर लेंगे और फिर से F10 बटन के साथ साथ हम फंक्शन की के साथ F10 बटन को प्रेस करेंगे एक बार तो ये सेव एंड एग्जिट का ऑप्शन आएगा, हम इसे यस कर देंगे। अब ये बूट होना स्टार्ट हो जाएगा। क्योंकि मैंने बायोस में 2.0 सेलेक्ट नहीं किया था इसलिए करके वो एरर्स आ रहे थे सीडी या डीवीडी इंसर्ट का। अब जैसे कि मैंने 2.0 सेलेक्ट किया हुआ है तो अभी आसानी से बूट हो जाएगा। अब देखिए जैसा कि यहाँ पे आ रहा है कि आप कौन से ऑपरेटिंग सिस्टम को चलाना चाहते हैं, 64 या 32 बीट। तो मैंने 64 बीट सेलेक्ट किया और इंटर बटन को प्रेस कर दिया। मैंने इस टर्म एंड कंडीशन को भी सिलेक्ट करके इंटर बटन को प्रेस कर देता हूँ। मैं कस्टमाइज चूज करता हूँ। अब यहाँ पे कुछ पार्टीशंस वगैरह हमें नज़र आ रहे हैं, लेकिन इन पार्टीशंस में अगर मैं किसी को डिलीट भी कर देता हूँ या किसी को फॉर्मेट भी कर देता हूँ तो भी ये किसी में फॉर्मेट आ रहे हैं पर किसी में नहीं आ रहे हैं। तो ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम्स है, तो हम इन्हें फिक्स करेंगे। जैसा कि मैंने एक को फॉर्मेट किया हुआ है लेकिन फिर भी ये यहाँ पे एक एरर मैसेज शो कर रहा है यहाँ पे। जैसा आप लोग देख रहे हैं विंडो कांट बी इंस्टॉल्ड टू डिस्क 0 पार्टीशन 3 सो डिटेल्स। जैसा कि मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो आपको यहाँ पे कुछ मैसेज शो करेंगे जैसे कि विंडो कांट बी इंस्टॉल टू द डिस्क द सेलेक्टेड डिस्क ऑफ द जीपीटी पार्टीशन स्टाइल्स। तो हम इस जीपीटी पार्टीशन स्टाइल को हम फिक्स करेंगे। तो इसे फिक्स करने के लिए हम फंक्शन प्लस शिफ्ट प्लस F10 बटन को प्रेस करेंगे। तो मैं बटन को प्रेस करता हूँ शिफ्ट, पहले फंक्शन, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं पहले मैं फंक्शन प्रेस करूँगा, उसके बाद मैं शिफ्ट प्रेस करता हूँ और साथ ही साथ मैं F10 बटन को भी प्रेस करता हूँ। F10 बटन और प्रेस करने के साथ ही यहाँ पे कमांड खुल जाएगा और यहाँ पे हम लोग डालेंगे डिस्क पार्ट, इंटर, उसके बाद डालेंगे लिस्ट डिस्क, इंटर। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि 465 GB ये हार्ड डिस्क है जो डिस्क 0 है और डिस्क 1 ये पेन ड्राइव है 7648 MB। तो सबसे पहले हम लोग सेलेक्ट करेंगे डिस्क 0 और इंटर प्रेस करेंगे। ये डिस्क 0 सेलेक्ट हो चुका है जो कि हार्ड डिस्क है। अब इसे बस क्लीन कर देना है, क्लीन, और इंटर प्रेस करेंगे। ये कुछ सेकेंड्स लेगा और ये क्लीन हो चुका है। अब बस हम एग्जिट हो जाएंगे इससे, एंटर, इसके द्वारा भी यहाँ से एग्जिट हो जाएंगे।
अब हम एग्ज़िट हो चुके हैं यहाँ पे, तो अब हम फॉर्मेट कर लेते हैं जो भी ड्राइव्स वगैरह हैं उन्हें डिलीट कर लेते हैं। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं कि ये डिस्क ज़ीरो एलोकेटेड स्पेस बता रहा है। हम न्यू कर लेंगे जितना आप ड्राइव बनाना चाहते हैं। हम यहाँ पे कुछ अमाउंट डाल देते हैं, जैसे कि मैं सी ड्राइव बनाना चाहता हूँ 50 GB का। तो न्यू पे जा करके मैं यहाँ पे 50 की देता हूँ यहाँ पे मैं, और एंटर प्रेस करता हूँ। अप्लाई, ओके। फिर मैं दूसरा डिस्क बनाता हूँ। और एक लास्ट ड्राइव मैं बना लेता हूँ जो कि 317 GB का है। मैं न्यू करके अप्लाई कर देता हूँ। अगर आप और भी बनाना चाहते हैं तो इसमें और एक ऐड कर सकते हैं। और मैं सभी को फॉर्मेट्स कर लेता हूँ बारी बारी से। और सी ड्राइव में ही मैं जो पार्टीशन 2 है मैं नेक्स्ट करता हूँ। अब ये सेटअप्स लेना स्टार्ट हो गया। तो अब देख रहे हैं कि जैसे ये 1% हो चुका है, तो इसे 100% होने में कुछ मिनट्स लगेंगे, अप्रॉक्स 5 to 10 मिनट्स। तो अब आप आसानी से फॉर्मेट कर सकते हैं क्योंकि सारी प्रक्रिया हो चुकी हैं। तो प्लीज़ आप मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल्स को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू।